नमस्कार। यावा आयुर्वेदा के YouTube चैनल में आपका स्वागत है। आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे किडनी पेशेंट में सांस की प्रॉब्लम के बारे में कि आखिर किडनी पेशेंट को सांस लेने में तकलीफ क्यों बढ़ जाती है। जैसे आप सभी को पता है कि किडनी का काम हमारे ब्लड को साफ करना है, यानी कि प्यूरिफिकेशन करना है। तो जब हमारी किडनी ठीक से काम नहीं कर पाती है तो जितना भी वेस्ट मटेरियल होता है, जैसे यूरिया, क्रिएटिनिन या पोटेशियम, ये जितने भी इलेक्ट्रॉन्स होते हैं किडनी के अंदर डिस्टर्ब हो जाते हैं और अच्छे से प्यूरिफिकेशन नहीं कर पाते हैं, जिसकी वजह से हमारी किडनी जो होती है वह धीरे धीरे डैमेज होना स्टार्ट हो जाती है और क्रिएटिनिन और यूरिया लेवल बढ़ना स्टार्ट हो जाता है। अब बात करते हैं आखिर किडनी पेशेंट को सांस लेने में तकलीफ क्यों आती है। तो किडनी पेशेंट को सांस लेने की तकलीफ इसलिए आती है कि हमें जितने पानी की जरूरत होती है, अगर उतना पानी नहीं ले पा रहे हैं, यानी हम उससे ज्यादा ले रहे हैं, तो ऐसे में किडनी पेशेंट को सांस लेने में तकलीफ होने लगती है, क्योंकि जो पानी होता है या जो वेस्ट मटेरियल होता है वह लंग्स में इकट्ठा हो जाता है। लंग्स में पानी इकट्ठा होने के पीछे दो रीजन है। पहला कि जितना पानी हम पी रहे हैं उतना पानी यूरिन के थ्रू बाहर नहीं निकल रहा है और वेस्ट मटेरियल बॉडी में इकट्ठा होता जा रहा है। और दूसरा रीजन है कि बॉडी में कुछ ऐसे प्रोटीन होते हैं जो कि ब्लड फॉर्मेशन में हमारी हेल्प करते हैं, जैसे इरिथ्रोप्रोटीन। अगर हमारा इरिथ्रोप्रोटीन यूरिया के थ्रू लीकेज हो रहा है तो आयरन की डेफिशिएंसी हो रही है, यानी कि खून की कमी हो रही है। और जब हमारी बॉडी में खून की कमी होना स्टार्ट हो जाती है तो एचपी लेवल डाउन होना स्टार्ट हो जाता है, तब जाकर पेशेंट को सांस लेने में तकलीफ होना स्टार्ट हो जाती है। और जब भी पेशेंट रात को सोते हैं तो उनका पानी सीधे ऊपर हमारे फेफड़ों में आना स्टार्ट हो जाता है, तो उस पेशेंट को घबराहट बहुत ज्यादा महसूस होने लगती है और सांस लेने में भी तकलीफ बढ़ जाती है और पेशेंट रात के समय उठकर बैठ जाते हैं। जैसे ही पेशेंट उठकर बैठ जाते हैं, लंग्स में पानी सीधे नीचे आ जाता है और पेशेंट को थोड़ी सी राहत महसूस होती है। तो उसके लिए आपको क्या करना चाहिए, जितनी अमाउंट की जरूरत है आपको उससे थोड़ा कम अमाउंट में पानी पीना है, जिससे आपके यूरिन का आउटपुट अच्छा हो। यानी कि एक दिन में 800 ml से लेकर 1 लीटर पानी अगर लेते हैं तो आपको सांस लेने में तकलीफ नहीं बढ़ेगी। आप इसके सिम्टम्स नोट कर सकते हैं, जैसे कि किडनी पेशेंट को सांस लेने में तकलीफ होती है तो उनके पैरों को देखना, उनके पैरों पे आपको सूजन दिखाई देगी, मतलब स्वेलिंग दिखाई देगी। तो आप इस तरह की प्रॉब्लम से बचने के लिए पानी की मात्रा को बैलेंस में लेकर चलें, यानी कि पानी की क्वांटिटी थोड़ा कम लेकर चलना है। तो अगर आपको सांस लेने में तकलीफ आ रही है और आप किडनी पेशेंट हैं तो आपको मैं यही कहूंगी कि सबसे पहले आप अपना ब्लड शुगर लेवल अच्छे से मैनेज करें, स्ट्रेस ना लें। और अगर आप डायबिटिक पेशेंट हैं तो आप अपने शुगर लेवल को भी मैनेज करें। अनहेल्दी डाइट बिल्कुल भी ना लें, और डाइट के बारे में हमने पहले भी वीडियो बनाया हुआ है, आप हमारे चैनल पर जाकर देख सकते हैं। आई होप ये वीडियो आपको समझ आई होगी। और अगर किडनी से रिलेटेड कोई भी प्रॉब्लम है तो आप इस वीडियो में दिए गए नंबर पर कॉल कर सकते हैं और हमारे डॉक्टर से बात कर सकते हैं। इसी के साथ मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।